फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल निशा किचन। आज मैं एक और नई रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। आज हम बनाएंगे होममेड कढ़ी की रेसिपी जो हमें कोविड से बचाएगा और हमारे इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कढ़ी की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, इस कप से मेजर करेंगे, 3 कप पानी लेंगे, 3 कप डालेंगे तो 2 कप हमारा रह जाएगा। इस हिसाब से फ्रेंड्स बनाएंगे काढ़ा। देखिए फ्रेंड्स, स्टेज में एक तेज पत्ता डालेंगे यूँ कट करके, गुड़ डालेंगे फ्रेंड्स, एक दालचीनी यूँ कट करके। ये सभी चीज़ें फ्रेंड्स बहुत गर्म होती है, इसलिए हमें ये डालनी होती है। और 2 हरी इलायची को यूँ खोल के डालेंगे फ्रेंड्स। पाँच 6 लौंग को डालेंगे फ्रेंड्स। अदरक डालेंगे ग्रेट करके। अदरक भी फ्रेंड्स बहुत गर्म होता है, इसलिए हम यूज़ कर रहे हैं। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे फ्रेंड्स। हल्दी में एंटीबायोटिक होती है, एंटीऑक्सीडेंट होता है फ्रेंड्स। मिर्च को यूँ क्रश करके डालेंगे, ऐसे हमें गोटी नहीं डालनी, क्रश करके डालना फ्रेंड्स। क्रश करके डालेंगे गोलकी को। फ्रेंड्स, कुछ पत्ते तुलसी पत्ते के डालेंगे, ये वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, आप स्किप मत ना करें। फ्रेंड्स, हमें सर्दी जुकाम सिर दर्द सभी चीज़ों से बचाएगा फ्रेंड्स ये काढ़ा। चलाएंगे, हमें बॉईल करना फ्रेंड्स। 3 कप डाला तो 1 कप हमें कम करना है, थिक करना फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक करें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड्स, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा कि आपको न्यू वीडियो का अपडेट हमेशा टाइम पर मिलता रहे। हमें मीडियम फ्लेम में काढ़े को कुक करना है फ्रेंड्स। ये काढ़ा हमें सभी बीमारियों से दूर करेगा, इसलिए हमें रोज़ाना दोनों टाइम पीना चाहिए फ्रेंड्स, 2 टाइम। फ्रेंड्स, यूँ हमें ढक के 5 मिनट तक 5 to 10 मिनट्स तक अच्छी तरह से बॉईल करेंगे काढ़े को मीडियम फ्लेम में। देखिए फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा बॉईल हो रहा है। फ्रेंड्स, अगर आपका ज़्यादा गला ख़राब हो, ज़्यादा खांसी हो, तो अगर आप खुद के लिए बना रहे हैं फ्रेंड्स, तो आप इसकी स्टीम यूँ करके लें, जल्दी आराम होगा फ्रेंड्स। अगर खुद के लिए बना रहे होगा तब। देखिए फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा रेडी हो गया फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, जो भी मैंने सामान डाला है इसमें हमें सब डालना है, कुछ भी आप स्किप ना करें फ्रेंड्स, सभी चीज़ वेरी इंपॉर्टेंट है। ओके फ्रेंड्स, गैस की फ्लेम को ऑफ करते हैं, सर्व करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, 3 कप थे, 2 कप हमारा बच गया है। अब इससे स्ट्रेन करके डालेंगे। फ्रेंड्स, जो हमारा एक्स्ट्रा बच गया है, तो फ्रेंड्स इसे हमें वेस्ट नहीं करना है। दूध वाली चाय आप बना के पी सकते हैं, मसाले वाली चाय। फ्रेंड्स, मैंने सर्व कर दिया फ्रेंड्स। हमें चाय के कप से गर्मा गर्म सर्व करना फ्रेंड्स, सभी पी सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी की काढ़े की रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। टिल देन, बाय बाय, बी सेफ।